नमस्ते, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल गजेंद्र पटेल ब्लॉग में। और ये हमारी सीढ़िल है, हम इसको अभी कर रहे हैं सेट गेहूं बोने के लिए। और हम इस सीढ़िल के सभी पार्ट्स को खोलकर अलग करने वाले हैं और फिर इसमें पेंट भी करेंगे हम।